पीसीओएस के बहुत सारे नेगेटिव इम्पैक्ट हैं, बट मेरे लिए एक पॉजिटिव काम भी किया है पीसीओएस ने। मुझे बहुत ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल बना दिया है। यही एक अनप्रिडिक्टेबल सा प्लान मुझे यहाँ ले आया है नेचर के बीच में। मेरे भाई ने मुझसे पूछा चलेगी? मैंने एकदम से सडनली प्लान बनाया है कि हाँ, मैं चलूँगी, और मैं आ गई यहाँ पे नेचर के बीच में, स्ट्रेंजर्स के बीच में। और मैं बहुत सारे नए दोस्त बनाने वाली हूँ अब, बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाली हूँ। आप लोग भी लाइफ को ना हमेशा सिर्फ प्लान करके मत जियो। ट्रस्ट मी, जो अनप्लान्ड अनप्रिडिक्टेबल चीज़ें होती हैं ना, वो प्लान्ड चीज़ों से बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं।